हेलो दोस्तों, वेलकम टू एग्जाम स्टार। एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है। आपको पता है मैं डीडीए की जेएसए एग्जाम को फॉलो कर रहा हूँ और मुझे अभी ये बताते हुए हंसी आ रही है कि डीडीए जो है वो कैंडिडेट्स के साथ मतलब ऐसा रिक्रूटमेंट अभी तक मैंने नहीं देखा है। और ये अभी अभी अपडेट आया है। आप देखो ये डीडीए के वेबसाइट पे हूँ और ये रिक्रूटमेंट सेल में अभी अभी अपडेट आया है। ये रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग है, जेएसए पोस्ट के लिए। तो इसको ओपन करा और बहुत सारे कैंडिडेट्स आप खुश होंगे और बहुत सारे कैंडिडेट्स आप दुखी होंगे। दुखी वो होंगे जिनका लिस्ट में नाम आ गया था डीवी के लिए, और खुश वो होंगे जिनका डीवी में नाम नहीं आया था। क्यों? क्योंकि रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस था स्टेज 3 वो डीडीए ने कैंसिल कर दिया है। जी हाँ, डीडीए ने कैंसिल कर दिया है। दोबारा टाइपिंग टेस्ट होना है। यहाँ पे आप नोटिस देख सकते हो, ये नोटिस अभी अभी जारी किया गया है डीडीए ने। और यहाँ पे आप डेट पढ़ सकते हो, ये 23। और मुद्दा ये है कि डीडीए ने बहुत सारी जो कंप्लेंट थी वो रजिस्टर करी थी और उसके बाद रिवाइज भी किया था रिजल्ट, बट बहुत सारे कैंडिडेट जो थे वो भी अभी सेटिस्फाई नहीं थे दोबारा जो रिजल्ट आया था उसके हिसाब से भी, क्योंकि उनके हिसाब से उन्होंने टाइपिंग ज्यादा अच्छी करी थी और 1750 से ज्यादा की स्ट्रोक्स करे थे और उनका नाम भी तब भी नहीं आया था। तो ये है। और यहाँ पे आप मोटी मोटी चीज मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो प्रोविजनल लिस्ट जारी की थी, दोबारा यहाँ पे ये लाइन पढ़ सकते हो आप, ये वाली लाइन आप पढ़ सकते हो। ये जो लिस्ट थी दोबारा 16 को जारी की गई थी वो कैंसिल हो गई है। जी हाँ, डीवी की डेट जो आई थी वो कैंसिल हो गई है। और यहाँ पे आप और ये चीज पढ़ो। यहाँ पे ये चीज है कि यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो पूरा पूरा लिखा हुआ है। अकॉर्डिंगली जो भी इनका कमिटी का डिसीजन आया है उसके हिसाब से जो लिस्ट है 21 को वो कैंसिल होती है। और माफ कीजिए, कैंसिल होती है। और यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का शेड्यूल था 27 और 28 को, वो भी कैंसिल हो गया है। जी हाँ, वो भी कैंसिल हो गया है। और मैं आपको पूरा सही से बता देता हूँ और क्या क्या चीजें लिखी हुई हैं। इवेल्युएशन क्राइटेरिया जो होगा वो कैंडिडेट्स को बताया जाएगा जल्द ही, और नोटिफिकेशन जल्द ही निकाला जाएगा टाइपिंग टेस्ट का। और उसमें सारी रूल्स जो है, गाइडलाइंस है, वो क्लियर की जाएंगी। एक चीज और मोस्ट इंपॉर्टेंट, टायर 2 कैंसिल नहीं हुआ है, कहने का मतलब स्टेज 2 कैंसिल नहीं हुआ है, सिर्फ स्टेज 3 कैंसिल हुआ है। कहने का मतलब सिर्फ आपकी टाइपिंग टेस्ट दोबारा होगा। यहाँ पे ये चीज पढ़ सकते हो, रिकंडक्टिंग ऑफ टाइपिंग टेस्ट स्टेज 3 एग्जामिनेशन ओनली। राइट, यहाँ पे आप पूरा पढ़ सकते हो ये। ठीक है। और जो लिस्ट है कैंडिडेट्स की जो टायर 3 के लिए, कहने का मतलब स्टेज 3 के लिए जो क्वालिफाई करेंगे उनकी लिस्ट अभी जल्दी ही अपलोड की जाएगी वेबसाइट पे। अगर जो कैंडिडेट्स जिनका नाम लिस्ट में नहीं आया था दूसरी वाली में, अभी डीवी के लिए हो सकता है अगर वो स्टेज 2 में डिस्क्वालीफाई होंगे या स्टेज 2 में वो क्वालिफाई नहीं कर पाए होंगे तो उनका नाम इस वाली लिस्ट में नहीं आएगा, दोबारा टाइपिंग वाली लिस्ट में। राइट। तो अब आप टाइपिंग शुरू कर दीजिए। आपको एक और चांस मिला है। अगर आपका स्टेज 2 अच्छा गया था और आप कॉन्फिडेंट है कि आप क्वालिफाई कर देंगे, तो आप अब टाइपिंग के लिए दोबारा स्टार्ट हो जाइए। राइट। तो ये न्यूज थी, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग एग्जाम विस्टा। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब दिस चैनल। कोई भी अपडेट होगी मैं आपको जरूर अपडेट करूंगा डीडीए जीएसए रिक्रूटमेंट के अकॉर्डिंग। राइट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।